बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं सफ़दर महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर इंजीनियर इन कश्मीर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि घर में मौजूद अक्सर एक्सटेंशन लीड वो ख़राब हो जाती है, तो उसको मरम्मत करने का तरीका बताऊंगा कि आप उसको किस तरीके के साथ ख़ुद मरम्मत कर सकते हैं। इंतहाई आसान तरीका है और मेरी कोशिश ये होती है कि मैं ऐसी वीडियो लेके आता रहूं कि जिससे एक आम आदमी को भी समझने में आसानी हो और वो ख़ुद से छोटे मोटे बिजली के काम कर सके। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास एक एक्सटेंशन है जो कि बहुत ही पुरानी है और आज इसमें चलते चलते कोई प्रॉब्लम आ चुकी है। तो अभी हम इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है और ये किस वजह से ऑन नहीं हो रही। सबसे पहले आप टेस्टर या कोई भी पेचकस वगैरह ले लें, तो उसकी मदद से इसके स्क्रू होते हैं या इसके ऊपर स्क्रू होते हैं या इसके नीचे लगे होते हैं। ये जो एक्सटेंशन है, इसके ऊपर वाली तरफ 2 स्क्रू लगे हुए हैं। आज हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो इसके साथ साथ मैं नए आने वाले लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे इस चैनल मिस्टर इंजीनियर कश्मीर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन है उसको भी आप क्लिक कर लें, ताकि जैसे ही मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो फ़ौरन से उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं आप लोगों के लिए अच्छी वीडियो लेके आता रहता हूँ। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, ये इसके अंदर कितने कीड़े मकोड़े जमा हो चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। कुछ लोग ये वाली एलईडी लाइट को देख के परेशान हो रहे होंगे। ये एलईडी लाइट कहाँ से आ गई? ये दोस्तों मैंने खुद से इसमें फिक्स की थी। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इसकी तार टूटी हुई है, या इसकी तार उतर जाती है या पे जल जाती है। 2 ही तरीके हैं इसके। तभी हम इस तार को लगाने का तरीका सीखेंगे। आपने तार को छील लेना है। इसके 2 पॉइंट होते हैं। एक पॉइंट इस बटन के अंदर से गुजर के आ रहा है, इस लाइन के साथ लगा हुआ है, और जो दूसरी तार है वो इस लाइन के साथ लगेगी। यानी कि 2 ही तारें होती हैं और इसमें 2 लाइनें होती हैं। एक तार इस लाइन के साथ लग जाएगी, दूसरी तार इस लाइन के साथ लग जाएगी। इस तरीके के साथ आपने इसको फिक्स कर लेना है, या इसके अंदर स्क्रू लगा होगा, आपने उस स्क्रू की मदद से इसको लगा लेना है। तो ये इस तरीके के साथ आप इसको बंद कर लें। और इसमें ये जो रबड़ होती है, आपने इसको लाजमी फिक्स करना है। ये सेफ्टी के लिए होती है ताकि वायर वगैरह ख़राब ना हो। अभी हम इसको बंद कर लेते हैं। आप इसको दोबारा बंद कर लें। आपने इस पर ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना, क्योंकि ये हल्का मटेरियल होता है जिसको हम ज़बान में गेंडा कहते हैं, प्लास्टिक का। ये प्लास्टिक की एक किस्म है। अगर आप ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे तो टूट जाएगा, इसलिए आपने इतना ही टाइट करना जितनी इसकी ज़रूरत होगी। अभी हम इसकी फाइनल टेस्टिंग कर लेते हैं।
ये आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुका है, तो इसका मतलब है हमारी एक्सटेंशन लीड ठीक हो चुकी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक कीजिए। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।